तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल 1। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों, मैं इंस्टाग्राम आईडी का लिंक और साथ मेरी रेफर प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो उसे एक बार जरूर चेक कीजिएगा। तो अगर आपको रेफरल्स पसंद आती हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मैं रेफर शूटिंग वीडियोज़, पार वीडियोज़, रिव्यू वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। दोस्तों, अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयर गन, साउंड गन्स, एयर गन एसेसरीज़, ऐसी कोई भी चीज़ बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, व्हाट्सअप करके बाय कर सकते हैं। तो कुछ भी बाय करने के लिए व्हाट्सअप जरूर कीजिएगा, मुझे पर्सनल मैसेज करना है या फिर मेरी और वीडियोस देखनी है तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो उसे एक बार जरूर चेक कीजिएगा। एंड गाइस, ये नंबर पे जल्दी से जल्दी व्हाट्सअप करो, क्योंकि फ्री डिलीवरी है ऑल ओवर इंडिया। कोई भी एयर गन रिलेटेड चीज़ बाय करना चाहते हैं इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आपको मिल जाएगी। प्लीज़ व्हाट्सअप कीजिएगा। चलिए गाइस, आप आज की अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो गाइस, ये स्टील का चम्मच है जिसे यूज़ करते हैं खाने में, ठीक है। और ये मैंने एक गमले में इसलिए लगाया क्योंकि ये सीधा खड़ा रहे, ठीक है। तो इसलिए इसे मैंने यहाँ सेट कर दिया। इसको हम मैं आपको दिखाता हूँ, इसको हम अपनी आर्मर्ड स्पोर्ट्स एयर राइफल से शूट करेंगे एंड देखते क्या रिजल्ट होता है। इसकी और वीडियोज़ आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। कैमरा एंगल की वजह से मैं आपको पूरी गन नहीं दिखा पा रहा, मैंने आपको बहुत ही पास सेट किया गमले के, क्योंकि आपको क्लोजअप व्यू मिले। और इसको हम शूट करेंगे फ्रॉम 2-3 मीटर्स और फिर हम देखते हैं रिजल्ट क्या आता है। चलो दोस्तों, शूट करते हैं। मैं अपनी गन को लोड कर लेता हूँ पहले। तो गन ये लोड हो रही है गाइस, और इसमें हमने पॉइंटेड लेड पहले डाला है। तो अब इसको थोड़ी सी दूर से शूट करेंगे एंड आप देखिएगा, आपके बिल्कुल सामने ही है कैमरे में क्या रिजल्ट आता है। तो गाइस, मेरे कैमरे में भी मिट्टी आ चुकी है। एंड गाइस, ये देखिए, आई थिंक पैलेट यहाँ बजा है, पेनिट्रेट तो नहीं हुआ पर मोड़ दिया इसको पूरी तरह से, ठीक है। एक और शूट करके देखते हैं, थोड़ा इसको सीधा कर लेते हैं हाथ से, ठीक है। बहुत यार पानी ने सारे हाथ भी गंदा कर दिया, ये देखो। तो एक और बार करते हैं। अब एक गंदे हाथ से मेरे को लोड करनी पड़ रही है गन, तो बहुत मुश्किल काम है, तो फिर भी मैं कर रहा हूँ। एक शूट करेंगे। एक्चुअली गाइस, एंगल बहुत नीचे है ना, इसकी वजह से ऐसा हुआ है, मेरे को लगता है जो मुड़ गया है, ठीक है। अब इसको बहुत ही पास शूट करते हैं एंड देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, बिल्कुल पास से। और गाइस, मेरी तरफ आया, ये देखो, मजबूत है यार। फिर ये मतलब जो अपना चम्मच है मजबूत है। पहली बार जब मैंने शूट किया था तो मैं इधर शूट करने की कोशिश करता था, मुझे लगा था यहाँ से पेनिट्रेट हो जाएगा, यहाँ पे बीच में। तो पता क्या हुआ, यहाँ बजने से मुड़ गया चम्मच। मेरे को लगा यार पेनिट्रेट होना चाहिए था, मुड़ गया चम्मच, आपने भी वीडियो में देखा है, ठीक है। पर फिर मेरे को लगा यार पेनिट्रेट तो होएगा, तो फिर मैंने ये जहाँ से हम खाते हैं वहाँ शूट किया। पेनिट्रेट नहीं हुआ, पर हाँ डेंट पड़ गया और यहाँ शूट करने पर मुड़ गया था चम्मच। तो आपने पावर देखी। और एक शूट मैंने थोड़ा दूर से किया था, एक मैंने थोड़ा पास से किया था, क्योंकि एंगल बहुत स्टीप है गाइस। पर आपने रिजल्ट देख लिया, तो आई होप यू लाइक द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा, दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर कीजिए। अगर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है, मुझे पर्सनल मैसेज करना है, उसके लिंक्स, मेरे एयरगन प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसे एक बार जरूर चेक कीजिए। एंड अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयरगन, साउंड गन्स, एयरगन एसेसरीज कीना चाहते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। इसके रिलेटेड मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, ये स्पून वाली वीडियो के रिलेटेड, कि गाइस मैंने अपने जो बोतल थी ना, सॉरी बोतल कह दी, जो ग्लास था ना स्टील का, उस पर शूट किया था और दोनों साइड से आर्मर ने पेनिट्रेट किया था, ठीक है। और अब जब मैंने स्टील पे किया है, ये स्टील के स्पून पे किया है, तो स्पून पहले मुड़ा, फिर स्पून मुड़ने के बाद जब इधर शूट किया तो मुड़ा, और जब इधर शूट किया तो डेंट पड़ा, ठीक है। तो यहाँ तो इसकी शेप की वजह से, या तो किस तरह का स्टील बना उसकी वजह से, क्या पता इसका स्टील अलग तरीके का हो, स्पून का और ग्लास का अलग तरीके का हो, इसलिए ऐसा हुआ। बल्कि मुझे लग रहा था पेनिट्रेट हो जाएगा, पर नहीं पेनिट्रेट हुआ। तो जो रिजल्ट आया मैंने आपको दिखाया। तो मैं आपको सारे असली रिजल्ट दिखाता हूँ। ग्लास में पेनिट्रेट हुआ तो वो मैंने आपको दिखाया, आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं चैनल पे। और इस पे पेनिट्रेट नहीं हुआ, सेम पैलेट था, सेम गन थी, और इस पे पेनिट्रेट नहीं हुआ। तो शायद इसका स्टील अलग है, या फिर कोई रीज़न आपको पता तो मुझे जरूर बताइएगा। पर हाँ, इस पे पेनिट्रेट नहीं हुआ, ग्लास पे जरूर पेनिट्रेट हुआ था। तो ये मैं आपको बताना चाहता था। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।